నేను కోసం చూస్తేనే వెహికల్ जरा करने की नहीं दे रहे तो हमारे को आ जा चप्पल दुकान के अंदर से सिग्नल के इधर है, हमें सिग्नल के इधर है समझिए। हाँ सिग्नल के इधर बस स्टॉप है, वहाँ देना है అలా వెహికల్ ఉందా सिग्नल से लेफ्ट सामने रेमंड का शोरूम है क्या सामने? हाँ ठीक है जवान। हाँ नहीं रेमंड से नहीं, रेमंड Go.